स्तोत्र 89, 88। सत्य प्रतिज्ञ ईश्वर का स्तुति गान। एक मस्कील एज़राही एतान का। मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूंगा। मैं पीढ़ी दर पीढ़ी तेरी सत्य प्रतिज्ञता घोषित करता रहूंगा। तेरी कृपा सदा बनी रहेगी। तेरी प्रतिज्ञा आकाश की तरह चिरस्थायी है। तूने कहा, मैं अपने कृपा पात्र दाऊद से प्रतिज्ञा कर चुका हूं। मैंने शपथ खाकर अपने सेवक दाऊद से कहा, मैं तुम्हारा वंश सदा के लिए स्थापित करूंगा। तुम्हारा सिंहासन युग युगों तक सुदृढ़ बनाए रखूंगा। प्रभु, आकाश तेरे अपूर्व कार्य घोषित करता है। स्वर्गीकों की सभा तेरी सत्य प्रतिज्ञता का बखान करती है। आकाश में ऐसा कौन जो प्रभु के समान हो? स्वर्गदूतों में प्रभु के सदृश कौन? ईश्वर स्वर्गीकों की सभा में महाप्रतापी है। अपने साथ रहने वालों में सर्वाधिक श्रद्धेय है। विश्वमंडल के प्रभु ईश्वर, तेरे समान कौन? प्रभु, तू शक्तिशाली और सत्य प्रतिज्ञ है। तू महासागर का घमंड चूर करता और उसकी उद्दंड लहरों को शांत करता है। तूने रहब पर घातक प्रहार किया और अपने बाहुबल से अपने शत्रुओं को तितर-बितर कर दिया। आकाश तेरा है, पृथ्वी भी तेरी है। तूने संसार और उसके वैभव की स्थापना की। तूने उत्तर और दक्षिण की सृष्टि की। ताबोर और हेर्मोन तेरे नाम का जयकार करते हैं। तेरी भुजा शक्तिशाली है। तेरा हाथ सुदृढ़, तेरा दाहिना हाथ प्रतापी है। तेरा सिंहासन सत्य और न्याय पर आधारित है। प्रेम और सत्य प्रतिज्ञता तेरे आगे आगे चलती है। प्रभु, धन्य है वो प्रजा जो तेरा जयकार करती है और तेरे मुखमंडल की ज्योति में चलती हैं। वो दिन भर तेरे नाम पर आनंद मनाती और तेरे न्याय पर गौरव करती है, क्योंकि तू ही उसके बल की शोभा है। तेरी कृपा से हमारा सामर्थ्य बढ़ता है। प्रभु ही हमारी रक्षा करता है। इस्राएल का परम पावन ईश्वर हमारे राजा को संभालता है। तूने प्राचीन काल में दर्शन देकर अपने भक्तों से ये कहा, मैंने एक शूरवीर की सहायता की है। जनता में एक नवयुवक को ऊपर उठाया है। मैंने अपने सेवक दाऊद को चुनकर अपने पवित्र तेल से उसका अभिषेक किया है। मेरा हाथ उसे संभालता रहेगा। मेरा बाहुबल उसे शक्ति प्रदान करेगा। कोई शत्रु धोखे से उस पर आक्रमण नहीं कर पाएगा। कोई विद्रोही उसे नीचा नहीं दिखा सकेगा। मैं उसके विरोधियों को उसके सामने मिटा दूंगा। मैं उसके बैरियों को परास्त करूंगा। मेरी सत्य प्रतिज्ञता और मेरी कृपा उसका साथ देती रहेगी। मेरे नाम के कारण उसका सामर्थ्य बढ़ेगा। मैं समुद्र पर उसका हाथ आरोपित करूंगा और नदियों पर उसका बाहुबल। वो मुझसे कहेगा, तू ही मेरा पिता है, मेरा ईश्वर, मेरी चट्टान और मेरा उद्धारक। मैं उसे अपना पहलौठा बनाऊंगा, पृथ्वी के राजाओं का अधिपति। मेरी कृपा उस पर बनी रहेगी। मेरी प्रतिज्ञा उसके लिए चिरस्थायी है। मैं उसका वंश सदा बनाए रखूंगा। उसका सिंहासन आकाश की तरह चिरस्थायी होगा। यदि उसके पुत्र मेरी संहिता का तिरस्कार करेंगे और मेरी शिक्षा पर नहीं चलेंगे, यदि वे मेरे नियमों का उल्लंघन करेंगे और मेरी आज्ञाओं का पालन नहीं करेंगे, तो मैं उनके अपराधों के कारण उन्हें मारूंगा। उन्हें कोड़े लगाकर अधर्म का दंड दूंगा।
किंतु दाऊद के लिए मेरा प्रेम चिरस्थायी है। मेरी प्रतिज्ञा सदा बनी रहेगी। मैं अपनी प्रतिज्ञा भंग नहीं करूंगा। अपने मुख से निकला वचन नहीं बदलूंगा। मैंने सदा के लिए अपनी पवित्रता की शपथ खाई। मैं दाऊद के सामने मिथ्यावादी नहीं बनूंगा। उसके वंश का कभी अंत नहीं होगा। उसका सिंहासन मेरे सामने सूर्य की तरह बना रहेगा। आकाश में निष्ठावान साक्षी, सदा बने रहने वाले चंद्रमा की तरह। फिर भी तूने अपने अभिषिक्त को त्यागा, उसे अपमानित होने दिया और उस पर अपना क्रोध प्रकट किया। तूने अपने सेवक के प्रति अपनी प्रतिज्ञा को भंग किया। तूने उसका मुकुट धूल में दूषित होने दिया। तूने उसकी चार दीवारी गिरा दी और उसके गढ़ खंडहर बना दिए। उधर से गुजरने वाले उसे लूटते हैं। उसके पड़ोसी उस पर ताना मारते हैं। तूने उसके शत्रुओं का बाहुबल बढ़ा दिया। तूने उसके विरोधियों को आनंद प्रदान किया। तूने उसकी तलवार की धार भोथरी कर दी। तूने उसे संग्राम में नहीं संभाला। तूने उसका वैभव छीन लिया और उसका सिंहासन भूमि पर उलट दिया। तूने उसके यौवन के दिन घटाए और उसे कलंकित होने दिया। प्रभु, कब तक? क्या तू सदा के लिए छिप गया? क्या तेरा क्रोध आग की तरह जलता रहेगा? याद कर कि कितना अल्प है मेरा जीवन काल। कितने नश्वर हैं तेरे बनाए हुए मनुष्य। ऐसा कौन मनुष्य है जो मृत्यु देखे बिना जीवित रहेगा, जो अधोलोक से अपने प्राण छुड़ा सकेगा? प्रभु, कहां हैं पूर्वकाल के तेरे उपकार? तूने दाऊद के लिए अपनी सत्य प्रतिज्ञता की शपथ खाई। प्रभु, अपने अपमानित सेवकों की सुधि ले, उस प्रजा की सुधि ले जो मुझे सौंपी गई है। प्रभु, तेरे शत्रुओं ने उनकी निंदा की। उन्होंने तेरे अभिषिक्त का पग पग पर अपमान किया। प्रभु सदा सर्वदा धन्य है। आमीन, आमीन।